कहते हैं कुछ वादे मौत भी नहीं तोड़ती। आज की कहानी उसी वादे की है जहां प्रेम ने परछाइयों को भी जगा दिया। राजस्थान की अरावली की गोद में बसा छोटा सा कस्बा नवलगढ़। उसके किनारे पड़ी है एक शांत काली सी झील, रागिनी सरोवर। लोग कहते हैं आधी रात को झील के मध्य से टूटे सुरों में एक दुल्हन गाती है, और जिसके कानों में वो राग बस गई उसका लौटना मुश्किल है। आरव एक उभरता लोक संगीत शोधकर्ता पुराने लोक गीतों पर डॉक्यूमेंट्री बनाने वहां आता है। कैमरा, रिकॉर्डर और अपनी पीठ पर एक लाल शॉल जिसे उसने अपनी दादी की निशानी कहा था। गांव के बुजुर्ग चेतावनी देते हैं, आधी रात झील के पास मत जाना। मगर कहानियों से मोहब्बत रखने वाला आरव खतरों से भी मोहब्बत कर बैठता है। पहली रात घने बादलों के नीचे आरव झील किनारे माइक सेट करता है। हवा में केवड़े की हल्की सुगंध है, जैसे किसी ने अभी अभी बालों में गजरा लगाया हो। अचानक बहुत दूर पानी की सतह पर धुंध उठती है, और धुंध के उस पार सफेद लाल किनारी लहंगे में एक आकृति। उसका चेहरा नजर नहीं आता, बस पायल की हल्की रुनझुन और एक धीमा आलाप। आरव के हाथ कांपते हैं, पर उंगली रिकॉर्ड बटन दबा देती है। आलाप जैसे किसी पुराने नोटबुक से फटकर बाहर आ रहा हो, टूटा लेकिन सच्चा। गाने के बाद हवा ठंडी पड़ जाती है, आकृति धुंध में घुल जाती है। आरव को अपने दिल की धड़कन में एक नया सुर मिल जाता है, डर और आकर्षण का मिला जुला राग। दूसरी रात वही जगह। इस बार आरव फख्त रिकॉर्ड नहीं करता, वह जवाब देता है। धीरे धीरे वही आलाप पकड़कर अपनी तान मिलाता है। धुंध की आकृति ठिठकती है, और पहली बार उसका चेहरा दिखता है। आंखें जैसे भीगी मेहंदी, माथे पर बिंदी और होठों पर अधूरी मुस्कान। वह है रागिनी। रागिनी की कहानी झील जितनी पुरानी नहीं, पर दर्द उतना ही गहरा। बरसों पहले उसकी शादी इसी झील किनारे के महल में तय थी। दुल्हन बनी रागिनी ने भरत के साथ 7 फेरे होने से पहले झील के सामने वादा लिया था, कभी साथ गाना नहीं छोड़ेंगे। पर उसी रात लालच और दुश्मनी ने महल को आग में झोंक दिया। रागिनी पानी की तरफ भागी, आग और धुएं से बचने, मगर पांव फिसला और वह झील की गोद में समा गई। उस रात से हर आधी रात वो गाती है। जिसने उसका वादा सुना उसे अपने पास बुला लेती, क्योंकि वादा अब अधूरा है और उसे किसी साथी की आवाज चाहिए। तीसरी रात आरव अपनी दादी का लाल शॉल लेकर आता है, जैसे किसी की शोक सभा में रंग की बजाय स्मृति ओढ़ रहा हो। वह सीधे पानी के पास खड़ा होकर रागिनी से कहता है, अगर वादा अधूरा है तो आज पूरा करते हैं। तुम गाओगी, मैं निभाऊंगा। हवा थम जाती है। रागिनी मुस्कुराती है, पर उसकी मुस्कान में झील की ठंडक है। दोनों का युगल गीत शुरू होता है। आरव की मानवीय सांसें, रागिनी की अलौकिक तान। कैमरा चल रहा है, पर अब आरव फिल्म नहीं बना रहा, वह इतिहास में अपना नाम जोड़ रहा है। सुर ऊंचे होते हैं, और तभी झील में हलचल। पानी उबलने लगता है, जैसे नीचे कोई दरवाजा खुल रहा हो। रागिनी की पायल तेज, पायल के साथ पानी, पानी के साथ ठंडी हवा। और अचानक आरव का पैर फिसलता है। रागिनी उसका हाथ थाम लेती है, हाथ जो बर्फ जैसा ठंडा है, पर स्पर्श में एक अजीब सा सुकून है। क्या तुम सच में निभाओगे? रागिनी की आवाज गूंजती है। आरव, जब तक मेरी आवाज है। तो सुनो, रागिनी फुसफुसाती है, वादा निभाना प्रेम नहीं, प्रेम निभाना वादा है। पानी आरव के टखनों से घुटनों तक आ जाता है। वह घबराता है, पर रागिनी की आंखें उसे बांधे रखती हैं। ऐसे में झील का तल जैसे एक मंच बन जाता है। पानी की सतह पर पुराने महल की परछाइयां उभरती हैं, जले हुए झूमर, अधजला तोरण, 7 फेरे और रागिनी की अधूरी शादी। आरव लाल शॉल उसके कंधों पर रख देता है, जैसे 7वां फेरा। रागिनी की आंखें चमक उठती हैं, मानो सैकड़ों दीपक एक साथ जल गए हों। उसी क्षण हवा में किसी के रोने की आवाज, वादा निभा दिया, और झील का उबलता पानी शांत हो जाता है। रागिनी का स्पर्श गर्म हो उठता है, जैसे देह लौट आई हो। वह धीरे से आरव के माथे को छूती है। अब मेरा दुख तुम्हारा नहीं, मेरा गीत तुम्हारा है। और फिर वह मुस्कुराकर पीछे हट जाती है। आरव चौंकता है। कहाँ जा रही हो? जहां वादे खत्म होते हैं वहीं सुबह होती है, वह कहती है। मुझे जाना है। उसकी देह धुंध में बदलने लगती है।
आखिरी बार वह झील की सतह पर झुककर आरव के होंठों को चूमती है, चुंबन जो बर्फ भी है और अंगार भी, और एक फुसफुसाहट छोड़ जाती है, गाते रहना। सुबह ग्रामवासियों को झील किनारे लाल शॉल, भिगा हुआ माइक और एक पुराना पायल का मोती मिलता है। आरव जिंदा है, पर उसकी आवाज बदल चुकी है। अब उसमें एक अतिरिक्त सुर है, रागिनी का। वह डॉक्यूमेंट्री बनाता है, नाम रखता है झील की रागिनी, एक अधूरा वादा। फिल्म वायरल हो जाती है, मगर आरव आधी रात को कभी रिकॉर्डिंग नहीं करता, क्योंकि वह जानता है कुछ वादे कैमरे के लिए नहीं होते, वे दिल के अंदर निभते हैं। अगर तुम्हें लगा कि प्रेम डर से बड़ा है, तो इस कहानी को शेयर करो, क्योंकि कहीं न कहीं कोई रागिनी अपना वादा पूरा होने का इंतजार कर रही है। सब्सक्राइब करें ऐसी ही कहानियाँ हर हफ्ते सुनने के लिए।